ये दोनों भाई बहन जा रहे होते हैं। तभी उसकी बहन देखती है कि एक बिल्ली पत्थर में फंसी होती है और वह बहुत तेजी से चिल्ला रही होती है। फिर उसकी बहन बोलती है, भाई जल्दी से इसे निकाल दो। फिर इसका भाई बोलता है, बहन इसको तो बहुत तेजी से ठंड लग रहा है। तो उसका भाई उस बिल्ली को घर ले जाता है और एक दिमाग लगाता है और तुरंत बांस का एक लकड़ी लेकर एक ऐसी चीज बनाने लगता है और लास्ट में यह लड़का एक ऐसी घर बना देता है जिसे देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। लेकिन इसे देखने से पहले आप लोग तो लड़कियों के वीडियो को तुरंत लाइक सब्सक्राइब कर देते हो। लेकिन आज देखते हैं कौन कौन इन देवी माँ के लिए इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है और कमेंट में जय माता दी लिखता है। और लास्ट में यह लड़का एक ऐसी घर बना देता है जिसे देख इसकी बहन बहुत खुश होती है और खूब मजे से इस बिल्ली के साथ यह दोनों खेलते हैं।